बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी प्यारे बहन भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के फजल और करम से हम भी ठीक हैं। तो मौसम तो आप लोगों ने चेक कर ही लिया है, कितनी तेज़ बारिश हो रही है और बारिश रात से हो रही है, अभी से नहीं हो रही है। और अभी तो सही बात है, और हो भी किन मिन हो रही है, ये देखें। तो बड़ा ही मौसम जो है ना वो ख़राब हुआ हुआ है। अभी मैं जो है ना बाहर गई हुई थी, अभी उधर से आई हूँ बाहर से। तो ब्राश के बाबा जो हैं वो बाहर जानवरों के पास हैं, और वो ना बाहर दुकान जो है ना बैठक सी बनी हुई है, उधर ब्राश के बाबा बकरी की जगह बना रहे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं ये छप्पर हमारा जो है ना ये पानी ऊपर से टपकने लग जाता है, तो मुश्किल ना हो सकता है बारिश रात तक रहे, कब तक रहे। तो मैं ना वो उसका दुकान में ना उसकी जगह बनाते हैं, तो वो उधर है और मैं इधर खड़ी हुई हूँ। उधर दुकान में ये है कि खुश्क जगह होगी, दरवाज़ा खुला होगा ना, तो ब्राश के बाबा कह रहे हैं मैं भी उधर ही जाके जो है ना बैठ जाऊँगा। चारपाई भी पड़ी हुई है और उधर सूखी जगह पे वो बैठी रहेगी। बड़े जानवरों का मसला नहीं होता है, बकरियाँ जो होती हैं ना वो बहुत ही नाजुक दिल की होती हैं। तो सारा कीचड़ वगैरह जो है ना वो बना हुआ है, और बारिश एक लगातार ना रात से लगी हुई है, रुकने का बिल्कुल भी नाम नहीं ले रही है। अभी मैं कह रही थी कि बारिश बहुत तेज़ है और अभी और भी तेज़ होगी। और ब्राश के बाबा वो बेचारे बाहर हैं, देखें सारी तंदूरी गीली हो गई है, चूल्हे सारे हर चीज़। और बारिश जो है ना आज इस साइड की बारिश है, हमारे किचन वाली साइड की। और वो देखे पानी आगे तक चला गया, चूल्हे के पास तो अभी तक नहीं पहुंचा है। अब राश के बाबा वो जो है वो भी बाहर ही हैं, अभी तक नहीं आए हैं। दरवाज़ा वो ना हवा के साथ खुल गया है। दुआ करें बारिश जो है वो रुक जाए, बड़ी तेज़ बारिश आ रही है। कच्चा घर और बारिश। अभी मैं किचन में आई थी, मैंने कहा किचन में जाती हूँ, जाके ना किचन के मतलब डब्बे वब्बे वो साफ़ करती हूँ। तो इधर आई हूँ तो और भी बारिश तेज़ हो गई है। अब इधर बैठी हुई हूँ, देख रही हूँ कि अंदर कैसे जाऊँ। बारिश जो है ना ये देखें इधर अंदर कमरे की तरफ आ रही है। आज जो है ना बारिश ने हद कर दी है, तकरीबन 3 घंटे से ऐसे ही लगातार बारिश हो रही है। और अब कमरे वाली रुक, अब राज दरवाज़ा बंद कर दो कमरे का, दरवाज़ा बंद कर दो, क्योंकि कमरे में सारी बारिश जा रही है ना। ओहो ये देखे सारी बारिश कमरे वाला रुख कर गया, उस साइड को हवा बहुत तेज़ है। ये देखो जो हमसायों का दरख्त है ना वो कैसे हिल रहा है। तो मैं ना अभी आई हूँ, ये शुक्र है हमने वो पाथियाँ वगैरह और ये लकड़ियाँ वगैरह अंदर जो है ना वो रख ली थी, इसकी वजह से थोड़ी सी बचत हो गई है। अब खाना चले बनाएंगे, यहाँ तक बारिश है, आगे ना आए। अगर इससे आगे बारिश आ गई ना तो फिर खाना बनाना बड़ा ही मुश्किल हो जाना है। अभी मैं इधर बैठी हुई हूँ, बच्चे अंदर हैं, तो उनके बाबा भी अंदर ही बैठे हैं। मैं आई थी, मैंने कहा मैंने चले किचन की सफाई करती हूँ थोड़ी बहुत, और सफाई करके ना सब्ज़ी काटती हूँ। मुझे नहीं पता था कि इतनी तेज़ बारिश हो जाएगी। हाँ जी, तो बारिश अल्हम्दुलिल्लाह रुक गई है, और अफराज के बाबा जा रहे हैं अपनी ड्यूटी लेने के लिए, चारा लेने के लिए जा रहे हैं। मोटरसाइकिल फिसल रहा है। रेडी पूछी है वो चाचू से, तो वो ना रेडी लेके रेडी सच उनकी पंक्चर हुई पड़ी है, वो कह रहे हैं रेडी हमारी पंक्चर है। तो वो ब्राश बाबा ने जो है ना अभी निकाल लिया मोटरसाइकिल, कह रहे हैं कहीं ना कहीं से जो है ना अरेंज करके आता हूँ। हमारा चारा जो है ना वो इस साइड पे उधर कच्चा रास्ता है, तो इन्होंने अब ये पक्के रास्ते के ऊपर ऊपर जाएंगे ना, कह रहे हैं रास्ते में से ना इधर पक्के रास्ते से काट के ले आऊँगा। बाय बाय करते जा रहे। ठीक है जल्दी जाए। मैंने कहा मैं भी आऊँ साथ कटवाने के लिए, तो कह रहे हैं आप रहने दें, मैं काट के बस अभी आ जाता हूँ थोड़ी देर तक। तो फिर आके ना कोई खाना वगैरह बनाते हैं। आज हमारा इरादा था कि कल वाली वीडियो आप लोगों को बड़ी पसंद आई है, हमने सारा बाहर का माहौल आप लोगों को दिखाया था, तो हमारा इरादा था आज भी जाएंगे। लेकिन आज ये देखें ये हालत हुई पड़ी है सारी हमारे बाज़ारों की और रोड की, कच्चे रोड कच्ची गलियां, सारा इस तरह से सिस्टम है। और घर की ये हालत हुई पड़ी है सारी,
और बादल जो है आसमान पे वैसे के वैसे छाए हुए हैं। और थोड़ी देर के लिए बारिश रुकी है तो हमारा चारा पड़ा हुआ था, हमने वो जानवरों को डाला है। डाल के तो ब्राज के बाबा फ़ौरन से फिर चले गए हैं, जाके अभी चारे का अरेंज करते हैं। और हमारा इरादा आज हम लोग बनाते हैं जी तड़के वाली मीठी सवैयाँ, बहुत ही वो मज़े की लगती हैं, बच्चों को बना के देते हैं। और साथ हमने बनाना है जी आलू और बैंगन का सालन, तो वो बनाते हैं। तो मैं अब राज के बाबा के आने से पहले पहले ना सवैयाँ बना के रख देती हूँ ताकि वो आएँ तो वो गर्मा गर्म सवैयाँ खाएँ। ठीक हो गया, आप लोगों ने भी साथ साथ रहना है। और मैं दरवाजे में सारी बात जो है ना वो मुकम्मल कर रही हूँ। चलें जी चलते हैं अंदर। हाँ जी, तभी जो है ना हम लोग आ गए हैं इधर बाहर। और ना इतनी ज़्यादा जैसे कहते हैं ना कि बारिश हुई है, इतनी ज़्यादा बारिश हुई है, राज के बाबा मेरी तरफ देख के हंस रहे हैं। इतनी ज़्यादा बारिश हुई है ना, तो ये देखें गंदम कल इतनी प्यारी हो गई थी खुश्क। मैंने कहा कि चाहे इसको आज हाथ लगा लें, लेकिन अगर ऐसे ही बारिशें होती रही ना तो ये जो ऊपर से सिट्टा है ना ये भुरना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि पहले जो इस मौसम में जो है ना गंदम कटाई हो जाती थी, गंदम की आधे आधे लोग ना काट लेते थे। तो अभी तो जो है ना जिसको हम लोग पंजाबी की ज़बान में महीने को बोलते हैं विसाख, विसाख की मेरे ख्याल में कल या परसों पहली हो जानी है। तो पहले हाँ जी तो हाँ जी तभी हाँ जी तभी जो है ना बकरी को हम लोग खिलाने आए हैं इधर। ये छिलके जी ये ना खाती है सब्जी के जो छिलके वगैरह है ना, शौक से खाती। तो मैंने अभी काटी है सब्जी, तो मैंने कहा कि ये इसको खिला के आती हूँ। और फिर जाते हैं दुकान से लेके आते हैं सवैयाँ। सवैयाँ जो है ना वो तड़के वाली बनानी है, मोटी सवैयाँ जो होती है ना वो। अब दुकान बन गई है पास, अब सारी टेंशनें खत्म हो गई। पिछले साल हमारी दुकान थी, पिछले साल हमारी थी दुकान। हाँ नहीं ये सीजन में खत्म कर दी थी हमने, विशाख आजकल में के नहीं थी। मौसम में खत्म हो गई थी क्योंकि वो लोग उधार बहुत ज्यादा करते थे, तो इस वजह से ना अभी ये भी देखते हैं कितने दिन चलती है। इधर जो भी दुकान बनती है ना वो ज्यादा देर ये सीजन पे सीजन से सीजन तक के लिए ये उधार करते, 6 महीने का 6 सीजन। महीने उधार करते हैं। जब फिर फसलें होती हैं उसमें से वो लोग देते हैं, तो इसलिए फिर ना दुकान होती है छोटी छोटी दुकानें होती, इतना फ़ायदा नहीं होता है। बेचारे वही फिर बेच के उन्होंने सौदा लेके आना होता है, वही उधार हो जाता है, बचत नहीं होती। फिर इसलिए ना बंद कर देते। खा लो फिर मैं चाहूँ। चलो जी टोकरी जो होगी है खाली, 2-3 छिलके थे मैंने वो चारे के ऊपर रख दिए। मैंने खा लेगी, जल्द लेट हो रही है और हवा इतनी तेज़ है ना। चलो चलें फिर ले आते हैं। बहन भाइयों को भी हो सका तो दुकान का इतना सा विजिट करवा दें। और इसी टोकरी में समियाँ लेके आएंगे। हाँ जी मैं जो है ना दुकान पे आ गई हूँ। तो ये दुकान माशाल्लाह से न्यू बनी है। इधर से लेते हैं सेवियाँ। अभी तक ना इन्होंने सेटिंग नहीं की है, करनी है अभी तक सेटिंग सारी। तो बोतलें भी इधर से मिलेंगी, रेवड़ियाँ मखाने, ये रेवड़ियों से मुझे बचपन याद आ गया। हाँ ये बचपन में होती थी ये। और ये दुकान है गाँव की, ऐसी होती है दुकानें, छोटी छोटी और प्यारी प्यारी सी। अभी हम लोग सवैयाँ लेते हैं और ना और हम स्पेशल प्रमोशन करने के लिए आए हैं इस दुकान की, और इधर से ना प्रमोशन के बदले में हमने एक सेवियों का पैकेट ले जाना है। नहीं हम पैसे देंगे और लेके जाएंगे सवैयाँ। और क्या लेना है, बच्चों की चीज लेते हैं। ये है प्यारी सी दुकान। और इधर ना वो बाजी जो है कपड़े भी अपने सिलाई करते, कभी भाई बैठते हैं, जब भाई नहीं होते तो फिर वो इधर बैठ के दुकान भी। चलो कोई आते हैं, औरतें ही आती हैं, बच्चे आते हैं, और इधर किसने आना होता है। ज्यादा मतलब शहर तो है नहीं, गांव है, देहात है। फिर वो इधर बैठ के कपड़े भी अपने सिलाई करती रहती है। अभी हम सवैयाँ लेते हैं फिर चलते हैं घर। और आप लोगों ने बताना है कि कैसी लगी दुकान, और आप लोगों को कितनी खुशी हुई है। हमें तो बड़ी हुई है खुशी दुकान। क्योंकि पहले 2 किलोमीटर दूर जाना होता था, और हमने जिस जलालत से ख़त्म की थी ना, मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला इनको वो ना दरपेश ना आए, ये इनके रिस्क में बरकत हो और ऐसे लोगों से बचे रहें। सही बात है। हाँ जी अभी जो है ना हम लोग इधर आए घर। तो ये ईंटों को तो अब तराई करने की ज़रूरत मेरे ख्याल में नहीं रही है ना। फिर भी करेंगे थोड़ी बहुत, लेकिन इतनी ताज़ा दम कर देंगे। ताज़ा दम कर देंगे, लेकिन इनको तराई बहुत ज़्यादा हो गई है। और घर आए हैं, घर को भी तराई अच्छी खासी हो गई है, तो उसमें भी कोई गुंजाइश अब बाकी नहीं रही है। हाँ जी तभी जो है ना ये ब्राज के बाबा आए थे सुबह, ये मिट्टी बराबर करके गए हैं इधर से। और ना बोरियां भर के ना वो साथ लगा दी है इन्होंने मिट्टी की ना, बोरियां भर भर के, ताकि बारिश आने से पहले कुछ किया था, कुछ फिर बाद में करके गए थोड़ी देर हाँ कि पहले। मिट्टी फिसल के ना इधर इस साइड पे ना ये जाए। जा रही थी ना।
जा रही थी, हाँ जा हाँ रही थी। इधर से जा तो रही थी अब ना ये बार है बार। ना कि इधर से दीवार होगी आगे तक, हाँ ये इधर तक दीवार करेंगे ना ताकि मट्टी वट्टी इधर जाए मट्टी नहीं। इधर नहीं जाए, हाँ नुकसान हाँ उनका भी ना हो और हमारा भी ना हो है। तो हाँ। इधर तक आप ना कर देना, ये कल मिस्त्री लगेगा ना तो ये इधर से कल तो नहीं होगा, ये जब ये दीवारें उठाएंगे ना फिर साथ ही ये करेंगे। चले सही है, हाँ सही। इधर जो है ना अब ये हो गया, और अंदर कमरों में से भी ये ना अब राशि बाबा ने ये ईंटें जो हैं, ये रोड़ा, ये सब चीज़ें जो है ना, ये वाला ये सुबह निकाल के गए हैं ताकि बराबर इधर से मिट्टी बराबर की है। तो वो शटरिंग लगनी है तो उन्होंने बोला था कि हाँ जी बिल्कुल बराबर आप लोगों ने करना है हाँ। इसको ना कमरों में से। ये देखिए इधर से अब भी लोकेशन बराबर। कैसी लग रही है इसकी? अब तो माशाल्लाह जबरदस्त लग रहा है ना, तो अंदर से हाँ भी हो गया सारा हाँ बराबर। सारा हो गया। माशाल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र है। ओए होए पाँव ये ना अभी नरम है ना, हाँ ये अभी ताज़ा जगह ताज़ा जो है ना हुई है, नरम है, बारिश से हाँ जी पहले हुई है। इसलिए अब ये इसके ऊपर चले फिरेंगे तो ये पक्की बैठ हो जाएगी। जाएगी। हाँ हाँ जी इधर अंदर से ब्राश के बाबा ने बराबर किया, ये देखें अब काफी मेहनत करके गए हैं आप तो हैं। और क्या है, मैं कोई हाँ एमएसए में हूँ। इधर से बराबर हुआ पड़ा सारा हाँ माशाल्लाह। अब मट्टी थोड़ी अब अंदर आनी है कमरों में है ना, नहीं ढेर सारी आनी है। नहीं वैसे उस हिसाब से तो नहीं ना आनी उसमें हाँ जैसे नहीं नहीं अब तो थोड़ी आनी है। अब तो थोड़ी थोड़ी आनी है। दो चार ट्रालियां अंदर कमरों में आएंगी और एक दो इधर आ जाएंगी है ना, बस हाँ इतनी है। और बाकी इसमें हाल में थोड़ी आनी है ना, हाँ हाल में थोड़ी आएगी। सारी बराबर हुई पड़ी। माशाल्लाह शुक्र है अल्लाह ताला की जात का। ये वाला तो हुआ ना काम, मिट्टी तो बराबर जी ये सारा। शटरिंग करनी है ना उन्होंने तो हाँ जी उस वो वजह बराबर से। बराबर जगह होनी लाजमी है, हाँ बिल्कुल सही बात है। ताकि ये 2-3 दिन जो है ना ये इसके ऊपर वो चलते फिरते रहेंगे तो ये बैठ जाएगी। बैठ जाएगी हाँ जी। तो अभी आप लोगों ने बताना कि अब आप लोगों को कैसा लग रहा है, उधर से जाके बराबर उधर से जाके दिखाए ना। नहीं जबरदस्त लग नहीं रहा है। नहीं उधर से जाके इधर को मैं आपको दिखाऊं? ये मुझे बोलो ना, नहीं, ये मुझे बोलो नहीं, ना मुझे दिखाओ। मुझे दिखाओ नहीं, मुझे दिखाओ घर में खड़ा होके कैसे लग रहे हैं अपने घर में खड़े होके कैसे लग रहे हैं। तो ये देखे अभी ना इधर वाशरूम बनेंगे ना, सुबह ही होंगी वाशरूमों की दीवारें है हाँ ना। आज तो मौसम खराब था ना, सुबह इंशाल्लाह। शुरू होना ना, हाँ जी काफी बन जाना, इधर उधर से लेके यहाँ तक होना है ना, हाँ यहाँ तक। तो उसका भी ये चुकाट लगेगी। हाँ उसकी इधर लग जाएगी। अच्छा इधर चुकाट, हाँ हाँ इधर से सीढ़ियाँ हो जानी है। अब चले अब बाहर से वो दीवारें वगैरह बाहर से साइडों अब से वैसे देख जाना लेना, तो बनता है। इधर से निकलते हैं बाहर। अच्छा आज मेरा एक दोस्त मुझसे पूछ रहा था यार ये आपने दरवाजा छोटा सा रखा है, बरामदे तो नहीं उसको नहीं पता था कि उसको यही था ना कि ये बरामदे का मेन क्या इंटरेस्ट बनी है। हाँ उसके जहन में था कि बरामदे का ये इंटरेस्ट है। मैंने बोला यार हम कौन से इतने मोटे हैं या कि कोई बड़ा सामान लेके आना, हमारे लिए इतना काफ़ी है। ये उनको नहीं ना पता इधर वाशरूम सेपरेट वाशरूम बनना है ना इधर एक बाहर के लिए। हाँ तो इसका वो दरवाजा हो जाएगा और ऊपर लोकेशन अच्छी से और भी चीजें मतलब हाँ बनाते हाँ हैं तो बहुत प्यारी प्यारा बनेगा, लगेगी। फ्रंट बहुत तो प्यारा इधर बनेगा। दोनों वाशरूम अंदर एक जगह बाहर की जगह बच जाएगी और अंदर की जगह कवर हो जाएगी है ना। हाँ तो इस तरह से हो जाएगा। तो अभी जो है ना इधर फिर हम लोग बाहर जो है खुरे वगैरह बना लेंगे, इधर बेसन लगा लेंगे बेसन लगेगा, उधर साथ खुरा बन जाएगा। इधर बेसन लगेगा, हाँ इधर साथ ही लगे। बेसन लग जाएगा ना हाँ बंदा। तो इस तरह से फिर देखेंगे क्या क्या देखेंगे होता क्या है। करना है। और ना हाँ जी आप देखेंगे फिर क्या होता है। ये मिट्टी जो है ना बिल्कुल नरम है, इसमें ना अब हम बराबर करके ना और मिट्टी जब डलवाएंगे उसके बाद जो है पौधे लगा दें इसमें, फलदार और कचनार का पौधा जो है वो लाजमी हम लोगों ने लेके आना है। वो किसी की फरमाइश है। इंशाल्लाह वो लगाएंगे, हाँ जी वो लगाएंगे, फलदार पौधे लगाएंगे ताकि फल लगे तो बच्चे खाएं और हम भी खाएं, आप लोग भी दिखाएं। और इस तरह से लेके आएंगे इंशाल्लाह पौधे भी। फिलहाल तो जो है ना मिट्टी और आएगी फिर उसके बाद। और क्या कहते हैं आज हमने कहा चले घर का विजिट आप लोगों को करवाते हैं सारा। और जो काम हमने किया है आज का, बारिश के मौसम में भी मुझे तो सुकून नहीं आया। हाँ जी मैंने कहा बारिश कुछ के ना कुछ मौसम में करते फिर रहे। ये वो करते हैं, बारिश रुकी है तो उसके बाद फिर अब्राशी बाबा ये लग गए हैं, ये आके किया इधर से चारा काटा है ये वाला हाँ काट के लेके फिर ये गए हैं। तो फिर अब जो है हम लोग फिर चले घर के अभी चलो चलना देख तो तो लिया, बस यही है हम लोग नजर मारने आए थे, चले दे आइए कि देख आते हैं घर को सुकून मिल जाए। मैं तो देख के गया था, लेकिन ये ना अबराज की मम्मा जो इनको सुकून नहीं आता, बोलती हैं मैं खुद देखूंगी फिर तसल्ली होगी मुझे। हाँ जी मैंने कहा देख आते ना कोई सुकून हो जाएगा। फिर दे भी सही पड़ा हुआ माशाल्लाह से, अभी शुक्र है कि ना दिल को सुकून हो गया। अब बादल जो है ना मेरे तो ख्याल में नहीं आए, धूप निकल आई है हल्की हाँ हल्की सी ना वो धूप पीछे से बादल हैं पर अल्लाह मेहरबान अल्लाह होगा। मेहरबान होगा। उम्मीद
उम्मीद है कि कल को नहीं, कल का ही हमारा बस सिर्फ अंदर का काम है, फिर हमारी ये 4 दीवारी होनी है अंदर के बस कमरों का, तो कल का ही काम है। उनको कहना है कि कल खत्म कर दे, जैसे भी हो होता है, जाएगा, कल खत्म हो रात जाएगा। को करे चाहे जैसे भी नहीं नहीं, उनको कल ये खत्म हो जाएगा, अब ये और काम है ही नहीं इसका। हाँ जी, फिर ये है कि छतों का काम होगा ना, फिर 4 दीवारी उनको। ये तेगा भर गया, इसके ऊपर कोई वॉल नहीं लगाना इन्होंने, ठीक हो हाँ गया, जी, चूंकि इधर वो इसके ऊपर भी लेंटर होना है ना, हाँ ये जी, 7 फुट वाला जो है, तो अच्छा, इसके ऊपर कोई वार नहीं होना। ये एक वार रह गया, 2 वार रह गए मेरे ख्याल में, हाँ जी, 1 2 2-3 3 उसके हैं 4 5, 4 5 ये है, 4 5 वो है, और फिर अंदर वाशरूमों फिर के अंदर वॉशरूमों का है। वो उन्होंने, हाँ जी, 12 बजे तक ये करेंगे, उसके बाद वो खड़े कर लेंगे, है ना। हाँ सही है ना, मैं कहती हूँ हो जाए। बारिशों का एक सीज़न है, वैसे तो कोई मसला नहीं है, चाहे आस्ता आस्ता लगे हुए, लेकिन बारिशों का सीज़न है तो रोज़ रोज़ बारिश हो रही है, परेशानी उनको भी हमें भी, और फिर छतें चलो ऊपर डाल जाएगी ना तो सुकून हो जाएगा। फिर 4 दीवारी भी करनी है। अल्लाह ताला की ज़ात हर किसी को अपना घर दे। और एक मेरी आज सिस्टर है, उन्होंने मुझे कमेंट किया था, मैसेज किया था, कह रही थी मेरा नाम आपने ज़रूर लेना है। सैरश सिस्टर हैं जी। सैरश सिस्टर, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे व्लॉग इतने प्यार से वाच करते हैं, इतनी मोहब्बत से वाच करते हैं, और आपके बच्चे भी हमारे से इतना ज़्यादा प्यार करते हैं। वो कह रहे थे कि आंटी आपके व्लॉग हमें बहुत अच्छे लगते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, सब बहनों का बहुत शुक्रिया जो हमारे व्लॉग इतने शौक से देखती हैं। सुमेरा अदनान सिस्टर है, सदका जारिया सिस्टर, इस तरह से काफ़ी सारी, और हमारे प्यारे चाचू जान तैयब चाचू जो हैं वो हमारे व्लॉग बहुत ज़्यादा वाच करते हैं। वो हमारी बहुत ज़्यादा सपोर्ट, आप सब भी सपोर्ट करते हैं, और वो भी हमारी बहुत ज़्यादा इस मामले में, वो हमारी व्लॉग सारा दिन बेचारे लगा के ना रखते हैं, चलता रहता है। कहते हैं कि चले मेरी बेटी का जो है ना इस तरह से फ़ायदा होता है ना व्लॉग देखने से, फुल वाच करने से। वो कहते हैं कि हम तो आपका ऐड जो है ना वो भी चलने देते होते हैं, वो भी नहीं बंद करते, कहते हैं चले कुछ ना कुछ फ़ायदा तो होता रहेगा ना। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे अपने अपने घरों में, और आप सबके बच्चों को अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी दे, सेहत वाली ज़िंदगी दे। और अभी जो है ना इन्हीं बातों के साथ हम लोग यहाँ पर व्लॉग का एंड करते हैं। मिलते हैं आप लोगों को कल बहुत ही अच्छे से और प्यारे से व्लॉग के साथ। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह निगहबान। अपनी दुआ में हमें याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।